हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज सुबह सुबह मैं आई हूँ अनार के बगीचे में। मतलब कि जो हमारा अनार का बगीचा है वो छोटा सा ही है, 8-10 पौधे ही हैं। तो मैं इनसे अनार निकाल रही हूँ। ये आप देख सकते हैं कैसे इनको पंछियों ने खा लिया है, अंदर से बिल्कुल खाली कर दिया है। इतने बड़े बड़े दाने।